So let's see how the Maxwell-Boltzmann distribution will look like. I said that the Maxwell-Boltzmann distribution function is given by e to the power minus beta e of r. If I plot it, how will it look? So let me take you to one particular site. The website name is desmos.com calculator. Desmos graph agar aap Google mein dal doge to aa jayega. Aur yahan pe aapko likhna hai equal to exponential minus, yahan pe dekho mera equation kya tha, e to the power minus beta e r. तो यहाँ पे रुकूंगा मैं, माइनस बीटा का कुछ वैल्यू रहेगा मेरा, तो लेट मी टेक इट टू बी कॉन्स्टेंट नंबर, सो लेट मी टेक एट 10x. दिस इज द ग्राफ. इफ आई मैग्नीफाई दिस ग्राफ, लुक एट दिस ग्राफ, इट इज एक्सपोनेंशियली डिकेइंग फंक्शन. अगर मैं ऊपर देखूंगा निगेटिव वैल्यूज, x के अगर निगेटिव वैल्यूज में देखूंगा तो दे आर ग्रेटर देन 1. यहाँ पे देखो, एंड फॉर पॉजिटिव वैल्यूज ऑफ x इट इज डिकेइंग फंक्शन. सो दिस इज e टू द पावर माइनस अल्फा x. So what will be this graph of this particular function? How will it look like? It will be something like this. Energy negative ho sakti hai kya aapki? No. Only positive term mein humne likha hai. So zero se wo exponentially decaying function rahega. Now what is going to happen if I increase temperature? T increase karunga to beta kya honga? Beta is 1 over kT. So beta decrease honga. To ye graph kaise hona chahiye? Again I am going to that particular site. Aur yahan pe maine 10x likha tha. Abhi yahan pe main likh raha hu y is equal to एक्सपोनेंशियल माइनस 2x कर दिया मैंने उसको. मैंने क्या किया, बीटा का वैल्यू कम किया है, जो मेरा मल्टीप्लायर था उसका वैल्यू कम किया है. तो ग्राफ क्या हो गया, उसका डीकेइंग जो है, डीके रेट कम हो गया है. ब्लू जो है वो y एक्सपोनेंशियल माइनस 2x. यहाँ पे देखो कलर ब्लू दिख रहा है और यहाँ पे रेड. तो रेड जो है वो इसका इक्वेशन है, इक्वेशन 1 का है, और ब्लू जो है वो इक्वेशन 2 का है. तो यहाँ पे ये जो ग्राफ है, दिस इज फॉर टेम्परेचर T. And if I go on increasing temperature, another graph will be something like this. This is for temperature T1. If I further increase the temperature, the graph will look something like this. This is T3. What is the relation between T, T1 and T3? कौन सा सबसे कम है? T सबसे कम है और T3 सबसे ज़्यादा है. तो जब कम temperature है, that time what is happening? What is on y-axis? Distribution function. What is that distribution function actually is? Average number of particles. So when temperature is low, the average number of particle for lower energy states are larger. देखो अभी इस एनर्जी के लिए the average number of particle in energy states क्या है, this will be some n1 number. मगर अगर मैं इस ग्राफ के लिए वो देख रहा हूँ तो that would be this n2, और अगर इस नंबर के लिए देख रहा हूँ तो this will be n3. So e1, at energy e1, n1 is less than n2 is less than n3. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि एट लोअर टेम्परेचर इन अ गिवन एनर्जी स्टेट देर विल बी लो नंबर ऑफ पार्टिकल्स, एवरेज नंबर ऑफ पार्टिकल्स. एज आई गो ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, द नंबर ऑफ पार्टिकल इन दैट पर्टिकुलर स्टेट गोज ऑन इंक्रीजिंग. एज द टेम्परेचर इंक्रीजेस, द नंबर ऑफ पार्टिकल इन अ एनर्जी स्टेट ऑल्सो इंक्रीजेस. व्हाट डज दैट मीन? सो मेरी ये सिस्टम है, इसे एट 0 डिग्री केल्विन क्या होगा, सभी के सभी पार्टिकल यहाँ पे रहेंगे, E इज इक्वल टू 0 ग्राउंड स्टेट में. This is my ground state. When I increase the temperature, what's going to happen? Some of the particle goes to higher energy state. Some may go even go to this particular energy state. Red color I am using for temperature T1. When I further increase the temperature, what's going to happen? Again, some work will go over here, some will go over here, and some may also go over here. This is for T2. What will happen if I further increase the temperature? So यहाँ पे और ज्यादा पार्टिकल रहेंगे, यहाँ पे भी और ज्यादा पार्टिकल आएंगे, और यहाँ पे भी पार्टिकल आएंगे, और पार्टिकल ऊपर जा सकते हैं. दिस इज T3. सिंस T1 इज अ लो टेम्परेचर, सो थर्मल एनर्जी 3/2 kT. सो ये थर्मल एनर्जी मेरा कम रहेगा क्योंकि टेम्परेचर मेरा कम है. सो ए पार्टिकल, एक या दो पार्टिकल सिर्फ इस एनर्जी स्टेट में जा सकते हैं, करेक्ट? जब मैं टेम्परेचर बढ़ा रहा हूँ, T2 बढ़ा रहा हूँ, तो मेरा थर्मल एनर्जी बढ़ गया. थर्मल एनर्जी बढ़ने की वजह से क्या होगा, मोर नंबर ऑफ पार्टिकल्स विल गेट दैट पर्टिकुलर एनर्जी एंड दे कैन जंप ओवर हियर, और दे कैन जंप ओवर हियर, और दे कैन जंप ओवर हियर. अगर मैंने और टेम्परेचर बढ़ा दिया तो और ज्यादा मेरे पास थर्मल एनर्जी है. सो सम पार्टिकल कैन गो ओवर हियर, सम पार्टिकल कैन गो ओवर हियर, सम पार्टिकल कैन गो ओवर हियर, एंड सम पार्टिकल कैन गो ओवर हियर. सपोज नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज नॉट अ प्रॉब्लम, कितने नंबर ऑफ पार्टिकल है वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है. सपोज इसका एनर्जी है 0, इसका एनर्जी है 1 इलेक्ट्रॉन होल, 2 इलेक्ट्रॉन होल, 3 इलेक्ट्रॉन होल, 4 इलेक्ट्रॉन होल. और अगर मेरे पास एनर्जी जो मैं सप्लाई कर रहा हूँ, थर्मल एनर्जी, वो अगर मेरा 2E है, What going to happen to the particle in this ground state? दो पॉसिबिलिटी हो सकती है. पहला पॉसिबिलिटी क्या है कि एक ही पार्टिकल 2E एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेगा एंड कैन गो ओवर हियर. या दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है कि दो इलेक्ट्रॉन मेरे क्या करेंगे, 1 इलेक्ट्रॉन होल इतना एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे एंड दोनों के दोनों यहाँ पे जा सकते हैं. नाउ सपोज मेरे पास 10E इतना एनर्जी आ गया, अभी क्या हो सकता है,
नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज विल इंक्रीज। अगर मेरे पास 10 रुपये थे तो या तो मैं चॉकलेट ला सकता था या तो मैं बिस्किट ला सकता था। मेरे पास 10,000 रुपये है तो मैं चॉकलेट और बिस्किट दोनों भी ले सकता हूँ। इतना ही नहीं, मैं कुछ प्रीमियम कुकीज़ भी खरीद सकता हूँ। इतना ही नहीं, मैं बहुत नंबर ऑफ ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टी मतलब चॉकलेट्स या ज़्यादा नंबर ऑफ बिस्किट्स या ज़्यादा नंबर ऑफ कुकीज़ भी खरीद सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा एनर्जी है, तो मेरे ऑप्शन भी बढ़ जाएंगे। सो क्या होगा अभी यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि बहुत सारे पार्टिकल इस एनर्जी स्टेट में चले जाएंगे, थोड़े से पार्टिकल इस स्टेट में चले जाएंगे और थोड़े से पार्टिकल इस स्टेट में चले जाएंगे। ऐसा हो सकता है, लेट मी कॉल इट एज इंस्टेड ऑफ 10, it is 100। जब लो एनर्जी थी तो मेरे जो पार्टिकल्स थे वो लोअर एनर्जी स्टेट में ही कन्फाइंड रह रहे। जब मेरा एनर्जी बढ़ रहा है तब नंबर ऑफ पार्टिकल्स आर प्रोमोटेड इनटू हायर एनर्जी स्टेट्स। और यहाँ पे कौन से पार्टिकल गए हैं, कोई सिलेक्टेड पार्टिकल गए हैं क्या? जो मैं एनर्जी प्रोवाइड कर रहा हूँ वो सिर्फ सिलेक्टेड पार्टिकल को मिल रही है क्या, या सभी के सभी पार्टिकल को मिल रही है? सबको मिल रही है। जो इंटरैक्शन हो रही है थर्मल इंटरैक्शन, उसमें सभी के सभी पार्टिकल पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन के हाइलाइट्स क्या है? फर्स्ट हाइलाइट इज दैट ऑल पार्टिकल्स पार्टिसिपेट इन इंटरैक्शन, एंड द सेकंड थिंग इज नंबर ऑफ पार्टिकल्स इन हायर एनर्जी स्टेट इंक्रीजेस एज टेम्परेचर इंक्रीजेस। दिस इज पिक्टोरियली रिप्रेजेंटेड इन दिस डायग्राम। अगर मैं इस एनर्जी स्टेट पे देख रहा हूँ तो देखो यहाँ पे बहुत कम पार्टिकल थे, जैसे ही मेरा टेम्परेचर बढ़ा नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ गए, जैसे ही और टेम्परेचर बढ़ा नंबर ऑफ पार्टिकल और बढ़ गए। दिस इज पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दैट जो हमने डिस्कस किया। सो दीज आर द हाइलाइट्स ऑफ मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन।